तो भाई राजकुमार मैकेनिक आज पेटना का काम कर रहे हैं फुल इंजन का। हम इसका अंदर पिस्टन डालते हैं, गोल्ड्स कंपनी का आपको दिखाई पड़ रहा है, और 75 नंबर का पिस्टन डालते हैं। जितने भाई मेरी मैकेनिक भाई वीडियो देख रहे हैं और लोग भी वीडियो देख रहे हैं, आपके पास भी गाड़ी है तो आप इंजन का काम करवा रहे हैं, पिस्टन डरवा रहे हैं, तो रिंग जरूर चेक कर लें। देखो इस हिसाब से आपको दिखाई पड़ रहा हो, गैप बिल्कुल भी नहीं है, 0-0 है, आपको दिखाई पड़ रहा है। इस हिसाब से सारे रिंग चेक करनी चाहिए, और हम रिंग चेक नहीं करेंगे तो इसमें गैप बहुत ज़्यादा आता है। कुछ समय के बाद में पिस्टन धुआं मार जाएगा, जिससे क्या होगा, जो भी पैसे लगाया कस्टमर ने वो भी ख़राब जाएगा। इससे पहले आप रिंग एकम एक रिंग डाल कर चेक करें कि ज़्यादा गैप नहीं होना चाहिए। गैप आपको दिखाई पड़ रहा है, इतना गैप होना चाहिए। इससे ज़्यादा गैप होगा तो गाड़ी धुआं मार जाएगी। आप ऐसी गलती ना करें। और दूसरी